तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको आप अपनी खांसी 3 दिन में और सिर्फ 1 रुपये में कैसे ठीक कर सकते हो इसकी जानकारी बताने वाला हूँ। तो नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं घरेलू उपचार यूट्यूब चैनल। चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हमें खांसी क्यों आती है यह समझ लेना है। खांसी का सबसे पहला कारण है सर्दी। जब हमें सर्दी हो जाती है तब हमारे फेफड़ों में कफ यानी बलगम जमा होने लगता है और ऐसा होता है तब हमारे फेफड़े इन्हें बाहर निकालने की कोशिश करने लगते हैं और इसी वजह से हमें खांसी आती है। खांसी का दूसरा कारण है कभी कभी हमारी श्वास नलिका को अंदरूनी सूजन आती है, इसी कारणवश हमें खांसी हो जाती है। खांसी का तीसरा कारण है किसी चीज़ की एलर्जी होना। तो दोस्तों, अब हम खांसी पर घरेलू उपचार कैसे कर सकते हैं इसके बारे में जानकारी लेने वाले हैं। तो दोस्तों, घरेलू उपचार के लिए हमें दो चीज़ जो है वो महत्वपूर्ण है। सबसे पहले हमें चाहिए खाने का पान और दूसरा है ओवा, इसे अंग्रेज़ी में अजवाइन के नाम से भी जाना जाता है। तो सबसे पहले खाने के पान में विटामिन सी की मात्रा ज़्यादा होती है, साथ ही साथ कैरोटीन, थायमिन ये जो है ये भी ज़्यादा मात्रा में पाए जाते हैं, जो हमारे शरीर के अंदर तैयार होने वाला जो कफ या बलगम है इसको पतला बना देते हैं और इससे वह 3 दिन में हमारे शरीर से गायब होने लगते हैं। अजवाइन अजवाइन में कैरोटीन, लोह जिसे हम आयरन भी बोलते हैं, और इसमें थाइमोल नाम की भी मात्रा होती है जिससे हमारे अंदर शरीर के अंदर तैयार होने वाला जो कफ है वो भी पतला बन जाता है और 3 दिन के अंदर वो शरीर के बाहर निकल जाता है। अब इस उपचार को हमें कैसे करना है ये मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको सबसे पहले खाने का पान लेना है। यह हमारे आसपास के बाज़ार में आसानी से मिलेंगे। उसके बाद आपको थोड़ा सा अजवाइन लेना है और पान में उसको बीच में उसे भर देना है, डाल देना है। और यह जो विधि है, हमें रात को सोने से पहले आपको खाने का पान और ये जो अजवाइन है इसको धीरे धीरे चबाना है। इन दोनों का स्वाद आपको थोड़ा सा तीखा लगेगा, लेकिन आपको इसे करना है। और अगर आप ये जो विधि है 3 दिन तक करोगे तो आपको आपकी जो खांसी है वो दूर हो जाएगी और पहले से बेहतर आप अपने को महसूस करना शुरू कर दोगे। तो दोस्तों, अगर आप इस चैनल पे नए हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और सब्सक्राइब के बाद में जो बेल आइकन होता है उस पर भी टैप कीजिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में भी शेयर कीजिए। तो मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।